लेनेवो का ई लैपटॉप कस्टमर बोल रहे 10 मिनट में 90% टेम्परेचर हाई जा रहा है। नॉर्मल यूज में ओवर हीट हो रहा है ऐसा लैपटॉप। गजब। और ऐसे भी साफ सुथरा और पेस्टिंग फेस्टिंग भी नहीं हुआ है, तो खोल खाल के साफ कर दीजिए। खोलने से तो दिखा भैया कचड़ा, फैन में तो पूरा एकदम डस्ट जमा हुआ था और लैपटॉप भी गंदा था। फैन ही ज्यादा गंदा है तो सबसे पहले इसी को ओपन करके साफ करने का कोशिश करते हैं। ये का देखने को मिला, जहाँ से फैन हवा बाहर फेंकता वही पूरा नली जाम है डस्ट के चलते। तो गर्म नहीं होगा तो क्या होगा भैया। पंखा उंखा सब सही है, बस हवा निकलने वाला रास्ते पूरा जाम है। हम तो फैन को बढ़िया से साफ सुथरा कर दे रहे हैं। ये तो पता चल गया कि टेम्परेचर बढ़ने का कारण यही है, लेकिन फिर भी खुला है तो पेस्टिंग करना जरूरी है। पहले वाला पेस्ट को हटा के पोंछ पाछ के साफ सुथरा